अरे मम्मी अकेली कहाँ जा रही हो तुम? अरे गुड़िया जंगली फल तोड़ने जा रही हूँ मैं भी चलूंगी मम्मा। ओ ये डब्बा नहीं चलेगा? अरे ठीक है मम्मा, अब चलो ना, आज ही बना दो हेलीकॉप्टर, मजा आएगा मेरे को मम्मा। अरे वाह मम्मी देखो बहुत सारे जंगली फूल। कोई पागली फूल नहीं है, फल है। अच्छा मम्मी मैं जा रही हूँ फल खाने। अरे वाह ये तो पक गया है पूरा फल, अब इसे मजे से खाऊंगी मैं। ये तो बहुत ही मीठा फल है, इसे अकेले ही खाऊंगी, मम्मा को नहीं दूंगी बिल्कुल भी। ओए गुड़िया रानी कहाँ पर हो तुम? अरे मम्मी फल खा रही हूँ मैं तो। ओए गुड़िया क्या कर रखा है तूने? पूरी लाल बुतनी लग रही हो तुम। अरे मम्मा छोड़ो ना, ये लो तुम भी खा लो जंगली फल। ओए गुड़िया ये क्या, तूने मेरे कपड़े भी खराब कर दिए, अब तेरी खैर नहीं गुड़िया की बच्ची। अरे मम्मी ये लो ऐसे हट जाएगा ये दाग।